नमस्ते। हम जाए थे हम आज निकले हैं बाढ़ पीड़ित में जो लोग फंसे हुए हैं और गाँव में राशन पहुँच पा रहा है, राशन बांटने हम नज़ारा दे रहे हैं ना। तो ये गाँव में हम राशन बांटा और दूसरे गाँव में जो है हम राशन बांटने जा रहे हैं। ये सब राशन रखा हुआ, कुछ राशन हम लोग बांट दिए हैं। चारों तरफ पानी पानी है। सरकारी वाला इंटीम बन रहा है। समय जिसके पास जो पहुंच जाए वो अच्छा करा पेट भरना पेट। ऊपर कीड़े पाए तो था